गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज बहुत दिनों बाद मैं एक मिनी व्लॉग आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। सुबह उठ के ना मुझे ब्रेकफास्ट में आज मैगी खाने का मन किया, तो सोचा आप लोगों के साथ भी मैं अपना खुद का रेसिपी एक शेयर कर देती हूँ। नॉर्मल सी है। मैंने यहाँ पे गर्म पानी ले लिया और मतलब गैस ऑन है। फिर ये सब्ज़ी मैंने थोड़ा सा काट लिया है। देन प्याज था, मिर्ची थी, मैगी को मैंने डाल दिया और इसको बॉयल होने देंगे जैसे नॉर्मली एज यूजल होता है। और सब्ज़ी को यहाँ पे फ्राई कर लेंगे बहुत अच्छे से और उसके बाद प्याज भी दे देंगे। आज मैं वेज बना रही थी, अंडा इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। आप चाहते हो तो अंडा भी ऐड कर सकते हो। देन मेरा बन गया फ्राइड मैगी। चलो अब मैं फ्राइड मैगी खाती हूँ। देखने में बहुत यम्मी था और टेस्ट भी बहुत अच्छा हुआ था। बाय द वे, वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब कर दो। बाय।